हेलो गाइस, स्वागत करता हूँ आप सभी का आज की इस नई और मज़ेदार वीडियो में। और आज की इस वीडियो में गाइस काफ़ी ज़्यादा मज़ा आने वाला है, क्योंकि आज की इस वीडियो में गाइस एक बहुत ही मज़ेदार हमने प्लान बनाया है। और इस प्लान की गाइस एक बहुत ही मज़ेदार खासियत है, बहुत अच्छा है फंक्शन है। तो गाइस फंक्शन क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ। इसमें एक ऐसा फंक्शन है कि हम इस प्लान को जिस भी डायरेक्शन से उड़ाएंगे, जहाँ से भी उड़ाएंगे ना, ये घूम के हमारी तरफ ही आएगा और उड़ने में भी गाइस बहुत ही अच्छा है। तो चलिए गाइस देख लेते हैं कि ये काम करता है या फिर नहीं। पहले प्लान को बनाते हैं, उसके बाद इसे ट्राई भी करेंगे। अगर आप लोग चैनल पर नए हो और अभी तक हमारे इस चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो यार सब्सक्राइब का बटन जरूर से दबा देना गाइस, प्लीज़ यार जल्दी से सब्सक्राइब कर दो, जल्दी से यार 1K सब्सक्राइबर कंप्लीट कर दो। चलिए गाइस वीडियो को Sabad, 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 Sabad. तो गाइस आपने देख लिया कि प्लेन जो है घूमकर वापस भी आ रहा है और उड़ने पे भी कितना गाइस अच्छा है और उड़ता गाइस बहुत मस्त है। तो गाइस कैसी लगी आज की वीडियो जरूर से कमेंट बता देना, आगे कैसी वीडियो चाहिए वो भी कमेंट कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत, थैंक्स फॉर वॉचिंग।